पास भी सस्पेंशन गाड़ी है और आप भी काफ़ी लेकर परेशान उससे रहते हैं, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे जो होते हैं प्रोडक्ट लगे रहते हैं जो कि अगर लोकल या वोकल डाल दिया जाए तो काफ़ी परेशानियां बढ़ जाती है, जो कि कम समय तक चलता है और गाड़ी को ज़्यादातर सस्पेंशन को नुकसान पहुंचाता है, जिसके कारण गाड़ी की संभावना यानी बिगड़ने की काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। और इतना ही नहीं दोस्तों, अगर कोई भी पार्ट अगर उसका ख़राब होता है, अगर समय पर बदला नहीं गया तो गाड़ी को नुकसान पहुँचेबा करेगा, लेकिन पता चलेगा कई सौ का खर्चा हज़ारों में तब्दील हो जाता है और हम लोग इस पर विशेष ध्यान नहीं देते हैं। तो आइए आज की वीडियो में हम लोग यही समझने वाले हैं। तो सोचते हैं वो छोटा सा पार्ट के बारे में आज बात करेंगे जो कि एक गाड़ी के लिए अहम हिस्सा होता है गाड़ी में, यानी कि चलने स्टीयरिंग चलने तक चक्का चलाने तक पूरी भूमिका निभाता है इसमें। और इतना ही नहीं, यह अगर सही समय पर बदला नहीं जाए तो जान के लिए खतरा भी बन सकता है। खासतौर से उस प्रोडक्ट का हम नाम लेंगे सस्पेंशन बॉल ज्वाइंट का। ये बॉल ज्वाइंट वो हिस्सा होता है जो गाड़ी को एक प्रकार से सही निर्देशानुसार चलने का निर्देशन देता है, क्योंकि स्टीयरिंग का काम होता है सिर्फ उसको संकेत देना और बाकी का काम होता है चक्का का कैसे चलाना, तो उससे डिपेंड करता है, उससे पूरा यानी भूमिका होती है जो बॉल ज्वाइंट की होती है। वो बॉल ज्वाइंट जो कि हम अनदेखा कर देते हैं और एक छोटी सी बॉल ज्वाइंट कितना बड़ा खतरा बन सकती है आपके यानी जान की, क्या दुर्घटना की जो भी हम कह लें वो उसके लिए कम है। और इतना नहीं, आजकल जो तमाम ऐसी प्रकार कुछ घटनाएं जो हो रही हैं इसी प्रकार की, मतलब कि गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाना या फिर काफ़ी समस्याएं ऐसे आ रही है। तो ये समस्याएं क्यों आ रही हैं, तो इसका समस्या बॉल ज्वाइंट है कुछ और। आइए आज की इस वीडियो में यही सब समझेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के इस नए शानदार वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं एक अहम हिस्सा और पार्ट की जो कि जिसका नाम है बॉल ज्वाइंट। और बॉल ज्वाइंट बहुत छोटा सा पार्ट होता है लेकिन वो एक रोल प्ले करता है गाड़ी को चलाने में। और बॉल ज्वाइंट ठीक ना होने का कारण क्या होता है कि अगर गाड़ी ज़्यादा ऊंच खाल में चलती है तो ज़्यादातर कट जाते हैं, या फिर दूसरा प्रॉब्लम यह आता है कि उसमें क्या आता है कि जो ऑयल होते हैं, ग्रीस लगे होते हैं, वो भी सूख जाते हैं। इस प्रकार से वो ऐसे भी कट जाता है क्योंकि उसमें ग्रीस करने का वो मतलब सही से जगह नहीं दिया जाता है, गैप नहीं रहता है, इसीलिए कटने का कारण होता है। और गाड़ी को कैसे, वो तो कहता है कि नहीं हम कट गए, लेकिन हम क्या करते हैं कि हम उसे इग्नोर कर देते हैं। तो छोटा सोचते हैं कि चलो छोटा पार्ट है कि इससे क्या ही होने वाला है, लेकिन वो गाड़ी के वो हिस्सा में लगा रहता है जो कि एक अहम जगह से हम कर सकते हैं, क्योंकि चक्का को जोड़ने का काम करता है चक्का और स्टीयरिंग का। और अगर वही चक्का स्टीयरिंग ही सही नहीं रहा तो गाड़ी कैसे चल सकती है भाई साहब, ये सब सही बताइए, सोचने वाली बात है। और कुछ लोकल पार्ट जलने के कारण भी ये समस्या जो कि आज उत्पन्न हो रही है और कुछ गाड़ी मालिकों की वजह से हो रही है, जिसके कारण कि वो सोच रहे हैं कि सस्ता से सस्ता डलवा दिया जाए पार्ट को, वो ओरिजिनल मतलब कि अब जो भी उनके पास या तो बजट नहीं होगा या तो फिर ज़्यादा उनको प्राइस लग रहा होगा। लेकिन समस्या यहाँ पे यह आती है कि जब लोकल प्रोडक्ट जब उसमें डलता है, क्योंकि पूरा समझ लीजिए चक्का का जो भार होता है पूरे यानी कि निचले, देखिए बॉल ज्वाइंट दो प्रकार के होते हैं, एक अपर बॉल ज्वाइंट होती है, एक लोअर बॉल ज्वाइंट होती है। लेकिन लोअर बॉल ज्वाइंट का भूमिका सबसे ज़्यादा होता है। अगर अपर खराब हो जाएगा तो कुछ समय तक चलेगा, लेकिन अगर लोअर खराब हो जाता है तो फिर यानी कि गाड़ी अनबैलेंस हो जाती है, डिसबैलेंस कर सकते हैं, उसकी डिसबैलेंस कर सकते हैं उससे। और फिर जब डिसबैलेंस होती है तो वहाँ पर समस्याएं उभरना शुरू हो जाता है। पता चल रहा है कि चक्का, उसके कारण चक्का भी घिस जा रहा है और स्टीयरिंग वाला जो सिस्टम होता है वो भी गड़बड़ा गया उसके कारण। तो ये क्या है कि एक गाड़ी के लिए खतरा का संकेत है। लेकिन कुछ लोग क्या है कि उस पर ध्यान नहीं देते हैं, कुछ मिस्त्री भी उसमें पकड़ नहीं पाते हैं, जो कि अनुभवहीन होते हैं, यानी कि काफ़ी समय से काम करते हैं वो तो पकड़ लेते हैं। और कुछ नए वर्कर जो होते हैं, जो कि नए आते हैं सीखते हैं, वो उसे पकड़ नहीं पाते हैं और इसी कारण ये सब मतलब कि यही सब कारण हो जाता है खराब होने का। तो हमें इस पर क्या करना चाहिए, तो हमें देखिए क्या है कि अगर आप गाड़ी मालिक हैं तो आप स्वयं जिम्मेदार व्यक्ति बनिए
और बनकर उसमें स्वयं सहभागिता यानी जांच पड़ताल रिसर्च। आप पहले तो डिजिटल जमाना था नहीं, अब डिजिटल जमाना आ गया। आप खूब अच्छी तरह से सर्च कर सकते हैं या फिर अपने मैनुअल कार्ड पर जाके वहाँ पे साफ साफ शब्दों में लिखा रहता है, आप वही डलवाएं। बस हमारी यही आपसे आग्रह है कि आप वही डलवाएं, जिससे कि गाड़ी को बेहतर ढंग से जीवनदान मिले और स्मूथ चले। क्योंकि गाड़ी का स्मूथ चलना और ना चलना, उसमें भी डिफरेंस आ जाता है। कहीं ना कहीं भूमिका इसी की रहती है, बॉल ज्वाइंट की भूमिका उसकी स्टार्ट हो जाती है। और बॉल ज्वाइंट जो होता है वो चक्के को पूरी तरह से अपने मतलब कि अपने मतलब अपने जो है सिस्टम में रखता है उसे, जिससे कि चक्का आए दाएं बाएं ऊपर नीचे ना हिल के ठीक जैसे वो निर्देशानुसार चले। और उसमें कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं कि जो कि उसके कारण खराब हो जाते हैं, जैसे कि अपर कैंची भी खराब हो सकती है। नीचे वाला कैंची तो उतना खराब नहीं होता है, लेकिन अपर कैंची ज़्यादातर उसके लिहाज से देखा जाए तो वो कमज़ोर होती है, इसीलिए खराब हो जाती है। क्योंकि ये लेकिन कुछ मंद बुद्धि वाले समझेंगे कि ये ससुरा बॉल ज्वाइंट इतना मतलब कि ये क्या ये कर रहा है, इतना मतलब छोटा सा पार्ट गाड़ी के लिए है, हमेशा कैसे हो सकता है और कैसे ये जान का खतरा बन सकता है। कुछ मंद बुद्धि ऐसे सोच रहे होंगे, और क्यों हम जलवाए इसे, कुछ ये भी सोच रहे होंगे। लेकिन समस्या यहाँ पे ये आ जाती है कि अगर नहीं डलवाते हैं तो फायदा तो थोड़ी नुकसान आप ही का होता है, फायदा बहुत कम होता है। और फायदा तब होता है जब सही समय पे उसका मतलब कि उसे रिप्लेस कर दिया जाए यानी चेंज कर दिया जाए, तब हमें उसका फायदा मिलता है कि हम दूर दराज के क्षेत्र में जहाँ चाहे तहाँ लीडर होकर जा सकते हैं। लेकिन हम यही कहते हैं कि अगर आपको दूर दराज जाना हो तो एक बार आप आगे का, अगर सस्पेंशन गाड़ी है तो एक बार आगे का आप सिस्टम को जरूर चेक करवाएं। चेक करवा के अगर कहीं से डिस्टरबेंस कुछ होता है तो उसे हम तत्काल से तत्काल बदलवा दें, उसे नजरअंदाज न करें।